अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शेफ़ अब्बास है। आज मैं बकरे के दाल गोश्त बना रहा हूँ। ये 2 किलो मैंने बकरा निकाल दिया था। ये मैंने टमाटर कर दिए हैं। ये लहसुन, अदरक और साबित धनिया इसमें चल दिया है मैंने। दाल मैंने रात को भिगो दी थी। 1 किलो दाल ये मैंने चढ़ाई हुई है हल्की आग पे। कभी भी दाल गोश्त आप बनाएं तो दाल कम से कम 4 घंटे पहले आप भिगो के रखें। ये देखें कैसा कलर निकला। 4 प्याज मैंने लिए हैं। ऑयल के 2 मग्गे मैंने भर के डाले हैं। ऑयल थोड़ा सा दाल गोश्त में ज़्यादा पड़ता है, आप अपने हिसाब से डाल लिया करें। लहसुन और अदरक भी ज़्यादा थोड़ा सा पड़ता है। ये देखें इस कलर का जब आपका ये प्याज होने लगे तो आप इसके अंदर ये देखें, आपने प्याज को जलाना नहीं है। ये देखें इसी के अंदर आपने लहसुन, ये देखिए कैसा कलर है प्याज का। लहसुन और अदरक इसी के अंदर डाल देनी है। थोड़ा सा हल्का सा जो लहसुन अदरक इसी में होने जाएं। फिर आपने इसके अंदर ये मैंने 3 टमाटर काटे हुए हैं छोटे, तो ये भी इसी के अंदर डाल देने हैं। ये देखें मिक्स कर दिए। ये हल्का सा अपना जब पानी छोड़ेंगे। ये देखें माशाल्लाह मसाला बन गया है। ये देखें 3 चम्मच मिर्च, 2 चम्मच पिसा हुआ ज़ीरा, 2.5 चम्मच नमक, 1.5 चम्मच दड़ा मिर्च, 2 चम्मच हल्दी, धनिया मैंने लहसुन में डाल दिया था। ये देखें ज़बरदस्त आला किस्म का इसका कलर निकल रहा है। अब इसी के अंदर ये मैं गोश्त डाल दूंगा। ये देखें इसके अंदर मैंने गोश्त डाल दिया है। गोश्त को इसी के अंदर मैं भूनूंगा क्योंकि गोश्त के अंदर जो स्मेल सी होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। ये देखें माशाल्लाह इसने अपना पानी छोड़ दिया है। इसके अंदर ऑयल निकला है। अब इसके अंदर मैं वो जो चीज़ें आपको नमक, मिर्च और ये सब चीज़ें जो आपको बताई थी वो मैंने डाल रहा हूँ। दाल मैंने अलहदा चढ़ाई है बॉयल करने के लिए। मुझे तो इस तरह अच्छा लगता है दाल गोश्त बनाना। ऐसे भी बनता है लेकिन ये ज़्यादा अच्छा है जैसे। ये देखें माशाल्लाह। ये देखें गोश्त मैंने भून लिया है। इसमें मज़ीद 4 गिलास या 3 गिलास पानी के मैं डाल के फिर इसमें दोबारा भूनूंगा। फिर दाल जो गल जाएगी इसके अंदर मिक्स करके ना, फिर ये देखिए कैसा प्यारा माशाल्लाह इसके अंदर यानी कि स्मेल ही ख़त्म हो चुकी है। और गोश्त का जो कलर है ये देखें मिसालों का कैसा रंग निकल रहा है। इस तरह किया करें। इसके अंदर मैं अब 3 गिलास पानी डाल दूंगा। पानी मैंने गर्म कर दिया है। ठंडा पानी कभी भी गोश्त में न डाला करें, वो फिर गलने में टाइम लेता है। माशाल्लाह ये देखें इसमें मैंने पानी डाल दिया है। ये कम से कम आधा घंटा आग दरमियानी आग पे चढ़ा रहेगा। उससे भी थोड़ी सी दरमियानी से थोड़ी सी कम होनी चाहिए, तो फिर ये जाके गोश्त गलेगा। दाल अलहदा मैंने बॉयल करने के लिए रखी हुई है, तो फिर इसको एक दफ़ा फिर भून के फिर इसके अंदर दाल मिक्स करके फिर हल्की आग पे रख दूँगा। दाल को मुकम्मल गलाना है क्योंकि दाल खड़ी अच्छी नहीं लगती। ये देखें माशाल्लाह मेरे अल्लाह की क्या शान है। गोश्त को मैंने भूना है तो कैसा कर रहा है। दाल को देखें, ये देखें दाल बस ये भी तैयार होने वाली है। लेकिन मज़ीद से हल्का आधा घंटा रखूँगा। दाल जो है ना इस तरह गली होनी चाहिए, यानी हल्की सी नज़र आए कि दाल है उसमें, फिर दाल गोश्त अच्छा बनता है। गोश्त को भून लिया है। ये देखें दाल हो रही है। ये देखें
ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त दाल गोश्त तैयार हो गया है। ये देखें अल्लाह की क्या शान है, इतनी भी तारीफ़ की जाए कम है। देखें ज़बरदस्त आला किस्म का बना है। दाल गोश्त तैयार हो गया है। ये देखें माशाल्लाह इमरान भाई माशाल्लाह मेरी बड़ी सपोर्ट कर रहे हैं। अल्लाह पाक इसको लंबी ज़िंदगी दे। अल्लाह हाफ़िज़। दुआओं में याद रखा करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो कर लिया करें।